अरे अरे, उधर ट्रक के पास क्या गिरा है? ओह, ये तो कोई पुरानी अल्टो कार लग रही है। चलो, मेरे बेटे के बर्थडे गिफ्ट का इंतजाम तो हो गया। इसे घर ले जाकर साफ कर देता हूँ ताकि बेटा को लगे कि पापा उसके लिए कुछ खास गिफ्ट लाए हैं। पापा, आप तो भैया के लिए गिफ्ट लेने गए थे ना, ये कचरा क्यों उठा लाए? कुछ ठीक ठाक काम धंधा करो और भैया को नया गिफ्ट दो। बेटी, मेरी नौकरी चली गई है और YouTube पर भी कोई सपोर्ट नहीं करता। लोग बस नाचने गाने वाली वीडियो देखते हैं। हम जैसे गरीबों की मेहनत किसी को नहीं दिखती। पापा, आप टेंशन मत लो, अच्छे लोग आपकी वीडियो जरूर लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट में लाल दिल भेजेंगे, क्योंकि मेहनत करने वालों का साथ अच्छे लोग हमेशा देते हैं। फ्रेंड्स, प्लीज सपोर्ट माय डैड। आपका सपोर्ट बहुत मायने रखता है।